अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है पल्मोनॉल सिरप। और इस वीडियो में हम डिटेल से देखेंगे कि पल्मोनॉल सिरप क्या है, इसके क्या क्या इस्तेमालात हो सकते हैं, इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं और लास्ट में हम इसकी प्राइस के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका ब्रांड नेम है पल्मोनॉल और ये कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आता है। अब हम डिटेल से इसके यूजेस को देख लेते हैं। तो इसका सबसे पहला यूज है कफ एंड चेस्ट कंजेस्शन, मतलब खांसी और सीने का भारीपन। ये शरबत जो है खांसी के लिए इस्तेमाल होता है और बहुत ही ज्यादा मिकदार में इस्तेमाल होने वाला सिरप है ये पाकिस्तान में। और ये खांसी और कंजेस्शन आपको कोल्ड, फ्लू और रेस्पिरेटरी इलनेस की वजह से हो सकते हैं। और जब ऐसी खांसी आपको होती है तो आपके सीने में बलगम जम जाती है और जिसकी वजह से आपको सांस लेने में भी दुश्वारी होती है। तो ये बेसिकली आपकी बलगम को खत्म करता है और आपको सांस लेने को आसान करता है। अब हम इसका नेक्स्ट यूज देखते हैं। इसका नेक्स्ट यूज है इन्फ्लेमेशन एंड इरिटेशन इन द थ्रोट। आपके गले में जब सोजिश हो जाती है या इरिटेशन, जलन होना स्टार्ट हो जाती है और नाक के रास्तों में भी, नेजल पैसेजेस में भी आपको इन्फ्लेमेशन और जलन होना शुरू हो जाती है, तो आप इस सिरप को यूज करें। ये आपकी खांसी को तो रोकता ही है, उसके साथ साथ आपकी जो बलगम होती है उसको भी खारिज करता है और खत्म करने में बहुत ही हेल्पफुल साबित होता है। अब हम इसका नेक्स्ट यूज देखते हैं। नेक्स्ट यूज है ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स। ये आपके सांस में आसानी पैदा करता है, आपको सांस लेने में जो दुश्वारी होती है बलगम की वजह से, तो ये आपके उन सांस के मसाइल को हल करता है और आपका सांस लेना आसान करता है। इसका नेक्स्ट यूज है एलर्जिक कफ एंड स्नीजिंग। जब आपको एलर्जी वाली खांसी हो जाती है और आपको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, आपके नाक से पानी बहता है, आपकी आंखों से पानी होता है, तो आप इस सिरप को यूज करें। ये आपकी एलर्जिक खांसी को भी रोकता है और आपकी जो छींकें हैं उनको भी ट्रीट करता है। तो ये बहुत ही अच्छा सिरप है और आप इसे यूज कर सकते हैं। अब हम इसके पॉसिबल साइड इफेक्ट्स को देखते हैं। तो इसका सबसे पहला साइड इफेक्ट है नाउजिया। इसे लेने के बाद आपको मतली हो सकती है, हेडेक, आपको सर दर्द भी हो सकता है, डिजीनेस, आपको चक्कर आ सकते हैं और इंडाइजेशन, आपको बदहजमी भी हो सकती है। लेकिन ये सब बहुत ही रेयर केसेस में होता है और ये ऐसे छोटे मोटे साइड इफेक्ट्स तो हर मेडिसिन के होते हैं, लिहाजा आपने इनसे परेशान नहीं होना। अब हम इसकी डोजेज की तरफ बढ़ते हैं। तो एडल्ट्स के लिए इसकी जो डोजेज है वो 1 से 2 चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा ले सकते हैं। ये आपकी खांसी पर मुनहसर है। अगर आपको बहुत ही सीवियर किस्म की खांसी है, आपको बहुत ज्यादा बलगम आती है, तो आप इसे 4 टाइम ले सकते हैं। वरना अगर आप इसे 2 टाइम भी लेते हैं, सुबह शाम 2-2 चम्मच, तो ये आपको बहुत ही ज्यादा फायदा देगा और इंशाल्लाह 1 वीक के अंदर अंदर ही आप खांसी से निजात हासिल कर पाएंगे। अब हम देखते हैं कि इसको लेना किस तरह से है। तो आप इस सिरप को पानी के साथ भी ले सकते हैं और पानी के बगैर भी ले सकते हैं। और अगर आप खाली पेट हैं तो फिर भी आप इसे यूज कर सकते हैं और अगर खाना खाया हुआ है तो फिर भी यूज कर सकते हैं। बेहतर यही है कि आप इसे खाने के बाद ही इस्तेमाल कीजिए। अब हम पाकिस्तान में इसकी प्राइस को डिस्कस करते हैं। तो पाकिस्तान में इसकी जो प्राइस है वो अप्रोक्सीमेटली 120 रुपए है इस एक सिरप की बोतल के लिए। तो ये आपको किसी भी अच्छे मेडिकल स्टोर से आम मिल जाने वाला सिरप है और ये आपको 120 रुपए में निहायत ही सस्ती कीमत में आपको पाकिस्तान में मिल जाएगा और आपकी जो बलगमी खांसी है आपके उस इशू को सॉल्व करेगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।